गुड इवनिंग टू ऑल स्टूडेंट्स। है ना, 2 मिनट में 3 मिनट में क्लास शुरू करते हैं। अभी बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं। Good evening, sir. हाँ, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। बस स्टार्ट कर रहा हूँ। एक्चुअली बहुत सारे नए बच्चे हैं जो क्लास नहीं ज्वाइन कर पा रहे हैं। मैं उनका थोड़ा सा प्रॉब्लम सॉल्व करके इसके बाद बस स्टार्ट कर रहा हूँ। ठीक है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। है ना, आज एक नया चैप्टर हम लोग ले रहे हैं। 2-3 दिन छोटा सा चैप्टर है और वो है कफ एंड ब्रोंकियल एस्थमा, जिसके बारे में हम लोग थोड़ी थोड़ी बात करते रहते हैं। सर्दी जुकाम बुखार में भी बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत मरीज मिलते हैं और अक्सर हम लोग बीमार होते हैं। साल में ऐसा 2-3 बार होता है कि हम लोगों को खांसी आ जाती है, जुकाम हो जाता है, कोल्ड हो जाता है। और आज हम लोग इन सब बात करेंगे कि इसमें कैसे हमें ट्रीटमेंट करना है और क्या क्या दवाइयाँ ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल हैं, क्या क्या मेडिसिन अवेलेबल हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ना, आप लोगों के लिए जो है। और क्योंकि डे टू डे प्रैक्टिस में आप लोग इसको बहुत मरीज देखोगे, है ना। और ये आज ही से इस चैप्टर को पढ़ने के बाद 2 या 3 दिन के अंदर आप छोटे मोटे खांसी के डॉक्टर बन जाओगे। ठीक है, तो सर्दी जुकाम बुखार के डॉक्टर आप बन जाओगे, इलाज करने लगोगे, इतना हम आप सक्षम बन जाओगे। राइट। तो बढ़िया है आप लोगों को, है ना। आप लोग स्टार्ट करो। तो मैं स्टार्ट करता हूँ। और इससे पहले कि मैं स्टार्ट करूं तो मैं जानना चाहता हूं कि एक वर्ड है जिसको हम लोग बोलते हैं कफ। अब ये कफ जो वर्ड है ये बड़ा मजेदार वर्ड है, क्योंकि ये आयुर्वेदा में भी है, यूनानी में भी होगा आई थिंक, हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है। ठीक है, तो हम लोग तो मॉडर्न के हैं, तो हम लोग तो मॉडर्न की बात करेंगे। तो अगर हम मॉडर्न की बात करें और अगर हम आपसे बोलें कि किसी पेशेंट को कफ आ रहा है, राइट, किसी पेशेंट को कफ आ रहा है, तो इससे तुम लोग क्या समझते हो? कफ आ रहा है मतलब खांसी आ रही है, मतलब बलगम आ रहा है, मतलब सूखी खांसी आ रही है,
मतलब बलगम वाली खांसी आ रही है, आप क्या समझते हो? बलगम कफ में सिर्फ सूखी खांसी आ रही है। ठीक है, ठीक है, बढ़िया। ठीक है, तो आप सब लोगों ने लिखा, ज्यादातर बच्चों ने बलगम, स्पूटम का मतलब भी बलगम होता है, ज्यादातर बच्चों ने ये लिखा है, कुछ ने सूखा लिखा है ना? और ऐसा लग रहा है जैसे बेलन लिख दिया है। ठीक है। ठीक है, तो आप लोगों को बता दें कि आपके जो जवाब आपने दिए हैं उससे एकदम 100% इस बात का जो है मैं कह सकता हूं कि आप सब आयुर्वेदा और यूनानी के स्टूडेंट्स हैं, और आप मॉडर्न के स्टूडेंट्स नहीं हैं, है ना? क्यों? क्योंकि जो है कफ का मतलब बिल्कुल भी बलगम का नहीं होता है। हिंदी में जो कफ हम लोग बोलते हैं उसका मतलब होता है बलगम, राइट? जो हम लोग हिंदी में बोलते हैं कफ आ रहा है, जिसका मतलब होता है बलगम। लेकिन जब हम इंग्लिश में बोलते हैं कफ, तो कफ का मतलब सिर्फ इतना होता है कि खांसी आ रही है। तो कफ का मतलब इतना होता है कि खांसी आ रही है, राइट? अब ये खांसी आपकी दो तरीके की हो सकती है। कफ आपका दो तरीके का हो सकता है, एक सूखी खांसी और एक बलगम वाली खांसी। तो खांसी अगर आ रही है, कफ आ रहा है, तो कफ दो तरीके का हो गया, है ना? मैं लिखना भी शुरू कर देता हूं तो आपको थोड़ा मजा आने लगेगा, क्योंकि लिखने से जो विजुअल इंप्रेशंस बनते हैं आप लोगों के दिमाग में वो ज्यादा स्ट्रांग होते हैं, राइट? तो हम लोग पढ़ने वाले हैं कफ, और कफ का मतलब मैंने बताया आपको खांसी। ठीक है, अब हमने ये क्या कहा कि कफ आपका कितना है, 2 टाइप्स। टू टाइप्स की खांसी का मतलब सूखी खांसी और दूसरी बलगम वाली खांसी। ठीक है, सूखी खांसी को हम लोग क्या बोलेंगे? सूखी खांसी को हम लोग बोलेंगे ड्राई कफ। ड्राई कफ, ठीक है। और बलगम वाली खांसी को हम लोग क्या बोलेंगे? प्रोडक्टिव कफ। प्रोडक्टिव कफ या वेट कफ भी बोल सकते हैं। तो खांसी हमारी दो टाइप की हो गई, कफ हमारा दो टाइप का हो गया, एक तो ड्राई कफ और दूसरा प्रोडक्टिव कफ। प्रोडक्टिव कफ का मतलब है कि कुछ ना कुछ प्रोड्यूस हो रहा है। तो यहाँ पे क्या प्रोड्यूस हो रहा है? बलगम प्रोड्यूस हो रहा है। बलगम, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्पूटम, प्रोड्यूस हो रहा है। इसलिए हम लोग इसको बोलते हैं प्रोडक्टिव कफ। ठीक है, ये बात आ गई आपको समझ में? तो कफ का मतलब सीधा सीधा क्या हो गया, खांसी। खांसी दो टाइप की, ड्राई कफ या प्रोडक्टिव कफ। चलो, अब एक तो कंफ्यूजन आप लोगों का क्लियर हो गया, है ना? बलगम को हम लोग क्या बोलते हैं? बलगम, बलगम को हम लोग स्पूटम बोलते हैं। ठीक है, कफ नहीं बोलते। हिंदी में जब हम लोग बोलते हैं कफ आ रहा है, या आयुर्वेदा में हो सकता है ना, तो उसमें कफ बोलते हैं। हिंदी में या गांव में या शहर में भी कई लोग बोलते हैं, बलगम को ही कफ बोलते हैं। तो वो काफा कफ होता है, वो जो कफ है ये वाला कफ नहीं है। तो कई लोग जो हैं ये जो कफ बोलते हैं, कई लोग इसको बलगम बोल देते हैं। ठीक है, लेकिन हमारा जो है यहाँ पे जो कफ, मेडिकल या इंग्लिश में जो कफ है उसका मतलब खांसी है, राइट? तो चैट सेक्शन में आ जाओ आप लोग।
अब इतना आपको समझ में आ गया। अच्छा, खांसी भी जो है दो तरीके की है। पहली कि हमारे लिए यूजफुल हो सकती है और यह हमारे लिए यूजलेस हो सकती है। कौन सी खांसी तुमको लगती है ड्राई या प्रोटेक्टिव, या ड्राई या प्रोडक्टिव कफ में, कौन सी तुम्हें लगती है कि यूजलेस कफ कफ है? यूजलेस कौन सा लगता है? यूजलेस कौन सा लग रहा है आपको? कुछ लोग ड्राई वाला बता रहे हैं, कुछ लोग वेट वाला बता रहे हैं। ठीक है, तो अभी कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है आपका, तो मैं आपको बता देता हूं। अब आप सोचो जरा कि बलगम अगर आ रहा है तो एक्चुअली ये हमारा जो है प्रोडक्टिव, ये हमारा यूजफुल कफ है। इसको मैं इंग्लिश में लिख दूं, यूजफुल। ये क्यों यूजफुल है भाई? ये इसलिए यूजफुल है कि अगर आपके कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म आपके क्या हो सकते हैं? है ना, कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है, कोई वायरल इन्फेक्शन हो सकता है, या फंगल इन्फेक्शन हो सकता है ना, ये एटसेट्रा कर देता हूं मैं। तो जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, इसकी वजह से क्या होता है, हमारा सिक्रीशंस बढ़ जाते हैं, है ना, और ये सिक्रीशंस जो बढ़ते हैं यही हमारे, है ना, रिमूव एज ए स्पूटम विद कफ। तो यहाँ पे कफ का एक पर्पज है, और वो पर्पज क्या है कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर चले गए हैं, उनको हम लोग क्या कर रहे हैं, रिमूव कर रहे हैं। तो वो बलगम जो निकल रहा है वो हमारा क्या है, एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है। तो कफ हमारा क्या है, एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है। टू रिमूव माइक्रो ऑर्गेनिज्म। ठीक है, ये सेम आप लोग समझ सकते हो जैसे डायरिया में। डायरिया हमारा क्यों हो जाता है, पेट हमारा क्यों खराब हो जाता है? तो डायरिया होता है टू रिमूव माइक्रो ऑर्गेनिज्म। अगर आपका जो जीआईटी में इंफेक्शन हुआ है, क्योंकि अगर वो हमारा पेट ना खराब हो तो अंदर इंफेक्शन बढ़ते बढ़ते पूरी आंत हमारी जो है इंटेस्टीन क्या होगी, खराब हो जाएगी। तो बॉडी की एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है कि इन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को बॉडी से बाहर निकालो। इसीलिए डायरिया हो जाती है, इसीलिए खांसी आती है। तो प्रोडक्टिव कफ का कहीं ना कहीं एक पर्पज है, और बलगम के साथ हम अपने जो फेफड़े में, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, उनको हम लोग अपने से रिमूव कर देते हैं। लेकिन जो हमारा ड्राई कफ है ये टोटली यूजलेस कफ है, क्योंकि इससे हमारा कोई पर्पज सॉल्व नहीं हो रहा। हम बस खांसे जा रहे हैं, खांसे जा रहे हैं। क्यों खांस रहे हैं? क्योंकि अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो गया या लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो गया, हमारी म्यूकोसा में इरिटेशन हो रहा है, या हमारी नर्व में इरिटेशन हो रहा है, वो हमारे कफ सेंटर को स्टिमुलेट कर रहा है, हमें खांसी आ रही है, लेकिन उस खांसी से हमारा कोई भी पर्पज सॉल्व नहीं हो रहा है। तो कफ दो तरीके के हो गए, या तो यूजफुल कफ हो गया या यूजलेस कफ हो गया। अब अगर आपको इलाज करना है किसी भी मरीज का, तो सबसे पहले हमें यह डिसाइड करना होता है कि कफ का टाइप क्या है, ड्राई कफ है या प्रोडक्टिव कफ है। ड्राई कफ और प्रोडक्टिव कफ के हिसाब से ही हमारी दवाइयां यूज होती हैं। अब कैसे दवाइयां यूज करते हैं? तो ड्राई कफ के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे? तो सूखी खांसी है, सूखी खांसी का हम क्या इलाज करें? तो सूखी खांसी के लिए जो इलाज करते हैं बहुत सिंपल सा इलाज है, मैं आपको बता दे रहा हूं। क्योंकि यूजलेस है
खांसी आए जा रही, हम परेशान हो रहे हैं, मरीज परेशान हो रहा है, तो हम खांसी को दबा देते हैं, हम खांसी को सप्रेस कर देते हैं। ठीक है, तो इसमें जो हम लोग दवाइयां यूज करते हैं, हम लोग उसमें क्या करते हैं, कफ सेंटर सप्रेसेंट, कफ सेंटर सप्रेसेंट, जिसको हम लोग बोलते हैं एंटीटसिव। ठीक है, तो हम लोग क्या यूज कर रहे हैं ट्रीटमेंट के लिए, क्योंकि सूखी खांसी है, कोई पर्पज नहीं है ना, तो कैन बी ट्रीटेड बाय कफ सेंटर सप्रेशन। जो हमारे ब्रेन में कफ सेंटर हैं, उनको हम दवाइयों से दबा देते हैं, खांसी को दबा देते हैं, राइट। ऐसे टेबलेट्स को, ऐसी दवाइयों को एंटीटसिव बोला जाता है। लेकिन अब आप देखो, अगर इन कफ सेंटर सप्रेसेंट को हम लोग प्रोडक्टिव कफ में दे दें, तो मरीज को फायदा होगा या नुकसान होगा, जल्दी से बताओ लिख के। अगर नुकसान। हम लोग कफ सेंटर सप्रेसेंट अगर हम लोग प्रोडक्टिव कफ में दे दें, तो मरीज को फायदा होगा या नुकसान होगा, जल्दी से बताओ। नुकसान होगा, सही बात है, नुकसान होगा, है ना, नुकसान होगा। माइक सब लोग ऑफ ही रखो, क्योंकि ना माइक से अगर ज्यादा माइक ऑन हो जाते हैं तो बाकी लोगों को सुनने में दिक्कत होती है, तो हम लोग चैट पे ही बात करेंगे। तो ये नुकसान हो जाएगा। क्यों नुकसान हो जाएगा, ये बात आपको समझ में आ रही है? क्योंकि बलगम के साथ जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म बाहर निकल जा रहे थे, आपने अगर मरीज की खांसी रोक दी, तो वो अब अंदर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में या फेफड़े के अंदर रहेंगे, और वो अंदर मल्टीप्लाई होके अपनी पॉपुलेशन बढ़ाएंगे और आपका ज्यादा नुकसान करेंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि बलगम वाली खांसी में हमें खांसी को बंद नहीं करना है, ऐसा हमें कोई भी सिरप नहीं देना है जिससे मरीज की खांसी बंद हो जाए, बल्कि इलाज में हम लोग ये स्ट्रेटजी अपनाते हैं कि अगर किसी को बलगम वाली खांसी आ रही है, तो हम उसका और ज्यादा बलगम निकाल दें, सारा का सारा बलगम हम उसका रिमूव करा दें। ठीक है, क्योंकि जितना ज्यादा स्पूटम बाहर निकलेगा, उतना ज्यादा चेस्ट क्लियर हो जाएगा और उतनी जल्दी मरीज की रिकवरी स्टार्ट हो जाएगी। इसलिए बलगम वाली खांसी में हम लोग जो दवाइयां यूज करते हैं, उनको बोलते हैं एक्सपेक्टोरेंट्स। ठीक है, तो बलगम वाली खांसी यहां पे मैं लिख दे रहा हूं, कैन बी ट्रीटेड बाय एक्सपेक्टोरेंट्स। इनका एक दूसरा नाम भी है, म्यूकोकाइनेटिक्स, म्यूकोकाइनेटिक्स। ये दवाइयां कैसे काम करती हैं, इनके बारे में मैं लिख दे रहा हूं एक लाइन। एक्सपेक्टोरेंट का मतलब क्या होता है? ठीक है, तो एक्सपेक्टोरेंट का मतलब होता है ऐसी दवाइयां जो बलगम को निकालने में हेल्प करती हैं, ऐसी दवाइयों को हम लोग बोलते हैं एक्सपेक्टोरेंट्स। ठीक है, तो एक्सपेक्टोरेंट्स की डिफिनीशन समझ में आ गई। तो एक्सपेक्टोरेंट्स आर ड्रग्स which facilitate removal of sputum by coughing।
फैसिलिटेट, ये जो है रिमूवल को फैसिलिटेट करती हैं। अब फैसिलिटेट कैसे करती हैं? तो दो मैकेनिज्म है बलगम निकालने में, ये कैसे हेल्प करती हैं? तो दो मैकेनिज्म है। पहला, बाय इंक्रीजिंग ब्रोंकियल सिक्रीशन, और दूसरा बाय डिक्रीजिंग विस्कोसिटी ऑफ स्पूटम। ठीक है, अब इसका मतलब समझ लो। देखो, विस्कोसिटी का मतलब क्या होता है? विस्कोसिटी का मतलब होता है गाढ़ापन। गाढ़ापन। जैसे अगर हम ले लें, पानी ले लें, वाटर, और शहद ले लें, हनी, तो हनी क्या है? मोर विस्कस। अब अगर हमारे मुंह में शहद हो और अगर पानी हो हमारी सांस की नली में, ट्रैकिया में, या अंदर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, और हमें खांस के निकालना है, तो आसानी से पानी आसानी से निकल जाएगा या हनी आसानी से निकल जाएगा? जो चीज गाढ़ी है वो खांसने से आसानी से निकलेगी, या जो चीज पतली है वो आसानी से निकलेगी? पानी आराम से निकल जाएगा, है ना? जरा सा भी हम, क्योंकि बड़ी ताकत नहीं लगानी पड़ेगी। एक बच्चा अरविंद पटेल जी कह रहे हैं कि नेटवर्क कट हो जा रहा है, तो क्या आवाज हमारी कट हो रही है? नेटवर्क प्रॉब्लम है क्या? यस या नो? नेटवर्क प्रॉब्लम, यस? अच्छा, तो इसका मतलब है कि आपकी प्रॉब्लम है, अरविंद पटेल, राइट? हमारा नेटवर्क सही है। ठीक है, तो बड़ी मजेदार बात है, क्योंकि पहले हम वाईफाई से पढ़ाते थे, इंटरनेट कनेक्शन ब्रॉडबैंड लिया हुआ था, लेकिन अभी 3-4 महीने हो गए हैं कि हम लोग जियो से डायरेक्ट में पढ़ा रहा हूँ, बल्कि ज्यादा टाइम हो गया, 6-7 महीने। जियो 4G नेटवर्क, और बढ़िया आता है, कोई कंप्लेन नहीं है। ठीक है, तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। तो आप लोग जो है अपना नेटवर्क जरूर चेक करो, है ना? और जो मेरा एक्सपीरियंस है ज्यादातर, खासतौर से यूपी में मैं कह सकता हूँ कि जियो और एयरटेल दो ही नेटवर्क हैं जो सही चलते हैं। तो आप अपना नेटवर्क जो है ठीक रखो। ठीक है, चलो तो हम लोग आगे बात करते हैं। तो यहां तक हम लोगों को समझ में आ गया, है ना, कि विस्कोसिटी, तो ये दवाइयां कैसे काम करती हैं? तो दवाइयां क्या करती हैं कि स्पूटम की विस्कोसिटी को कम कर देती हैं। जब गाढ़ापन कम हो जाएगा तो इजीली वो खांसने पे निकल जाएगा बलगम। दूसरा क्या है? इंक्रीजिंग ब्रोंकियल सिक्रीशन। तो अल्टीमेटली अगर ब्रोंकियल सिक्रीशन हमारा बढ़ जाएगा, है ना, तो इसकी वजह से भी क्या होगा? देखोगे आप, तो अल्टीमेटली क्या हो जाएगा? विस्कोसिटी कम हो जाएगी। तो ये भी कहीं ना कहीं इसी तरीके से काम कर रहा है ना, सिक्रीशन बढ़ा के, राइट? तो समझ में आया? ऐसी दवाइयां जो कि बलगम को आसानी से बाहर निकालने में हेल्प करती हैं, ऐसी दवाइयों को हम लोग बोलते हैं एक्सपेक्टोरेंट्स। ठीक है, और एक दूसरा वर्ड भी है, म्यूकोकाइनेटिक। म्यूको का मतलब हो गया म्यूकस, और काइनेटिक का मतलब हो गया मूवमेंट। ऐसी दवाइयां जो म्यूकस के मूवमेंट में हेल्प करती हैं, ऐसी दवाइयों को म्यूकोकाइनेटिक्स या एक्सपेक्टोरेंट्स कहलाते हैं। तो अब आप देख लो, अब आपके पास खांसी के सिरप दो टाइप के हो गए। एक
एक्सपेक्टोरेंट। अगर एक्सपेक्टोरेंट है तो हमें किस में देना है? बलगम वाली खांसी में देना है। और दूसरा ड्राई कफ। ड्राई कफ के लिए हमें कौन से यूज करने हैं? एंटीटसिव या कफ सेंटर सप्रेसेंट। तो जल्दी से बताओ, चैट सेक्शन में आओ। अब बताओ आप लोग, है ना, कुछ कॉन्सेप्ट आप लोगों का बना, स्पेशली जो नए बच्चे हैं, कुछ समझ में आई बातें हमारी आपको? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। खूब अच्छे से पढ़ो, है ना। और जब खूब आप अच्छे से पढ़ोगे तो आज के बाद, मतलब 2-3 क्लास के बाद, आप लोग खांसी का ट्रीटमेंट लिखने में सक्षम हो जाओगे, है ना। मैं इतने अच्छे से आपको बताऊंगा कि इसके बाद आपको, है ना, 2-3 दिन बाद सर्दी जुकाम बुखार खांसी इन सब का इलाज आप लोग करने लायक हो जाओगे, राइट। थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आएगा। और जल्दी से मनाना भगवान से कि चैप्टर खत्म होने के बाद ना आपके जो अड़ोसी पड़ोसी और जो आपके दुश्मन हो उनमें से किसी को खांसी हो जाए और आपको दवा लिखने का मौका मिले। ठीक है, अपनी काबिलियत दिखाने का मौका मिले आपको। वीडियो अपलोड क्यों नहीं करते हैं सर? वीडियो अपलोड तो हो जाते हैं, मैंने बहुत दिनों से चेक नहीं करा है। अगर नहीं हो रहे हैं तो मैं चेक कर लूंगा, और वो जो मेरा जूनियर एक स्टूडेंट है वो जो करता है, मैं उससे बोल दूंगा अगर नहीं हुए हैं तो। एक्चुअली मुझे टाइम नहीं मिलता है ये सब देखने के लिए, बड़ी मुश्किल से मैं क्लास ही ले पा रहा हूँ। तो वीडियो नहीं अपलोड हुए होंगे तो हम कर देंगे, करवा देंगे, कल करवा देंगे। मंथसा कह रही है हो जाते हैं। अजीत तुम सही जगह पे देखते हो, है ना, कहीं गलत जगह देख रहे हो मुझे लग रहा है। उसमें 2 जगह पे है, एक जब आप बैच वाइज देखते हैं, है ना, वहां पे है, और एक अलग है। तो आप सही जगह पे देखोगे। मंथसा कह रही है कि हो जाते हैं अपलोड, तो इसका मतलब कि अपलोड हो रहे होंगे। ठीक है, आपको ऐप में कहाँ पे देखना है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो खाली टाइम में आप ऐप को इधर उधर जरा देखा करो। जितनी जगह पे भी टच, मोबाइल में जहां जहां पे आप टच कर सकते हो सब जगह पे टच करके देखो, राइट। उसमें खजाना छिपा हुआ है। जो हमारा RX मेडिकल ऐप है उसमें बहुत सारा खजाना छिपा हुआ है ना। आपके प्रोफेशनल के पेपर्स हैं, आपके वीडियो हैं, उसमें टेस्ट हैं, ट्रायल्स हैं, किताबें हैं, ई बुक है, आयुर्वेदा की बुक है, मॉडर्न की बुक है, KD त्रिपाठी है, हर्ष मोहन है, हैरिसन है, CMDT है। तो उसमें खजाना छिपा हुआ है। तो आप लोग उसको एक बार जो है जरूर सब जगह पे टच करके देखो, जहां जहां भी ऑप्शंस आ रहे हैं, राइट। बहुत कुछ आपको खजाना मिलेगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब आप देखो, अगर हम लोग बात करें तो ये हमारी कुछ दवाइयां हैं कफ के लिए, ठीक है। अभी हम लोग 2 चीजों पे फोकस करेंगे। पहला, एक्सपेक्टोरेंट्स या म्यूकोकाइनेटिक्स। और ये हमने बताया कि ये हम लोग कब यूज करते हैं? ये हम लोग यूज करते हैं फॉर प्रोडक्टिव कफ, ठीक है। और दूसरा एंटीटसिव या कफ सेंटर सप्रेसेंट, और ये हम लोग किसके लिए यूज करते हैं? फॉर ड्राई कफ, सूखी खांसी के लिए। तो 2 टाइप की आपके पास दवाइयां आ गई। एक्सपेक्टोरेंट में आपके पास 2 हैं। एक तो सिक्रीशन इनहांसर। अभी हमने बताया आपको कि ऐसी दवाइयां हैं जो सिक्रीशंस को इनहांस कर देती हैं। पोटेशियम साइट्रेट, आयोडाइड, ग्वाइफेनेसिन, टोलुबाल्सम, वसाका एंड अमोनियम क्लोराइड।
ये आपको याद करनी है दवाइयाँ। और म्यूकोलाइटिक्स, नाम से आपको अंदाजा लग गया होगा, है ना। म्यूकस लाइटिक्स, म्यूकस को ब्रेक डाउन करने वाली। तो म्यूकस को ब्रेक डाउन करने वाली दवाइयाँ, क्योंकि जब म्यूकस का ब्रेक डाउन हो जाएगा तो इनकी वजह से क्या होगा, विस्कोसिटी कम हो जाएगी। ठीक है, तो इसमें जो आपकी दवाइयाँ हैं ये हैं, इसको आप याद कर सकते हो 2ABC। ठीक है, 2 A हैं, एक तो एम्ब्रोक्सल और एसिटाइलसिस्टीन। फिर आपका एक B है ब्रोमहेक्सिन और एक C है कार्बोसिस्टीन। ठीक है, तो ऊपर की दोनों बहुत कॉमन है, कम से कम ये दोनों आप लोग याद रखो, एम्ब्रोक्सल एंड ब्रोमहेक्सिन। ये सारी दवाइयां हम लोग कहाँ पे यूज करेंगे, एस्पेक्टोरेंट में। ठीक है, फिर एंटीटसिव पे आ जाओ, ये कफ सेंटर सप्रेशन। इसमें 3 ग्रुप हैं। ठीक है, 3 ग्रुप्स हैं। 3 ग्रुप्स, पहला ओपियाइड्स, दूसरा नॉन ओपियाइड्स, तीसरा एंटी हिस्टामिनिक्स। इसमें आप याद कर सकते हो कोडीन एंड फॉलकोडीन। नॉन ओपियाइड्स में नॉस्कपिन, डेक्स्ट्रोमेथार्फन। और एंटी हिस्टामिनिक्स में क्लोरफेनरामीन, ये CPM याद कर लो, क्लोरफेनरामीन मैलिएट, एम से है मैलिएट, है ना, इसको पूरा बोलते हैं क्लोरफेनरामीन मैलिएट, या डाइफेनहाइड्रामीन या प्रोमेथाजिन, है ना। प्रोमेथाजिन का नाम एक मैं आपको लिख देता हूँ, फेनार्गन, फेनार्गन के नाम से ये आती है, राइट। इन सब दवाइयों के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, राइट। इन सब के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले ये बताओ, यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा। तो एक बार आ जाओ चैट सेक्शन में। ठीक है, चलो अब जल्दी से मैं देखता हूँ आपको क्या पता चला, है ना। देखें आप लोगों का कितना दिमाग तेज है। अगर हम आपसे बोलें, ठीक है, कि आप एम्ब्रोक्सल किस चीज की दवा है, एम्ब्रोक्सल किस चीज की दवा है, ड्राई कफ या प्रोडक्टिव कफ, तो जल्दी से बताओ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अच्छा, किसी को पता है जैसे आपके आयुर्वेदा में, है ना, वसाका, वसाका कहाँ से मिलता है, प्लांट आपको पता है कोई? आप लोग क्या यूज करते हो आयुर्वेदा में, कोई प्लांट? अरे वाह, नीलेश पांडे, क्या बात है नीलेश पांडे। मैं नीलेश पांडे के लिए तो आप लोग सबसे पहले तालियां बजाइए। शिफा कौसर, यस। केतकी, यस। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। ठीक है, देखो दिल खुश हो जाता है कभी कभी ना, आप लोग दिल खुश कर देते हो। तो मैं आपके लिए कुछ बातें लिख रहा हूँ और हेडिंग डाल देता हूं मैं, म्यूकोलाइटिक्स। म्यूकोलाइटिक्स, और म्यूकोलाइटिक्स में सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं ब्रोमहेक्सिन की। बहुत पॉपुलर मेडिसिन है ब्रोमहेक्सिन। और सबसे इम्पोर्टेंट, ऑब्टेन फ्रॉम, कहाँ से मिलता है, ऑब्टेन फ्रॉम
एढा, एढा, टोडा, वैसिका, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं वशाका। ये शायद आप लोगों ने आयुर्वेदा या यूनानी में कहीं ना कहीं पढ़ा होगा। ठीक है, तो ब्रोमहेक्सिन, ब्रोमहेक्सिन एक्चुअली इसका जो है एल्कोलॉइड है ना, जो कि हमारा इस प्लांट से मिलता है। क्या खास बात है इसकी? तो इट इज ए म्यूकोलाइटिक एंड म्यूकोकाइनेटिक। It is a mucolytic and mucokinetic. ये म्यूकस का ब्रेकडाउन कर देती है, ठीक है, और म्यूकस के मूवमेंट में हेल्प करती है, म्यूकोकाइनेटिक। अब ये म्यूकस का ब्रेकडाउन कैसे करती है म्यूकोलाइटिक? तो ये करती है, इट डीपॉलीमराइजेज म्यूकोपॉलीसेक्राइड्स, म्यूकोपॉलीसेक्राइड्स ये जो है म्यूकोपॉलीसेक्राइड्स जो कि हमारा स्पूटम में होता है, उसको डीपॉलीमराइज कर देती है ना। एक तुमने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, पॉलीथीन, पॉलीमराइजेशन। छोटे छोटे मॉलिक्यूल मिलके एक बड़ा मॉलिक्यूल बनाते हैं आपस में जुड़ के, तो पॉलीमराइजेशन बोलते हैं। उनको वापस ब्रेक कर दो तो डीपॉलीमराइज हो गए। तो म्यूकोलाइटिक एक्शन कैसे होता है? इट डीपॉलीमराइजेज म्यूकोपॉलीसेक्राइड्स प्रेजेंट इन स्पूटम, एज वेल एज, इसके अलावा एक और एक्शन है, एज वेल एज बाय लिबरेटिंग लाइसोसोमल एंजाइम्स, राइट। तो एक मिनट आप होल्ड करो जरा सा।
हाँ, तो ये यहाँ तक सबको समझ में आ गया आप लोगों को? ठीक है, तो हम लोगों ने बात करी कि किस तरीके से ब्रोमहेक्सिन काम करती है। तो ब्रोमहेक्सिन कैसे काम करती है? ये हमारे म्यूकस को डीपॉलीमराइज कर देती है। एंड लाइसोसोमल एंजाइम्स आपको पता है, ये सब डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं, है ना, ये डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं इसमें। तो ये भी म्यूकस को क्या करेंगे? डाइजेस्ट कर देंगे। और इससे क्या होगा? इन दोनों ही एक्शन की वजह से क्या होगा? हमारी विस्कोसिटी क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी, है ना, पतला हो जाएगा म्यूकस हमारा। विस्कोसिटी क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। और जिसकी वजह से क्या हो जाएगा? इजिली रिमूव होने लगेगा। इजिली रिमूव विथ कफ। अब मरीज जरा सा ही खांसेगा, उसकी खांसी के साथ उसका बलगम क्या होगा? निकल जाएगा। तो ये ब्रोमहेक्सिन की कमाल है। अब ये ब्रोमहेक्सिन जो है, ये हमारी इसकी टेबलेट्स आती हैं, है ना, 4 मिलीग्राम की टेबलेट आती है। तो आप देखोगे इसमें तो कई सारी आपको, या आपका सिरप भी आता है। ठीक है, तो ब्रोमहेक्सिन आप लोग देखोगे तो टेबलेट या सिरप आपको मिल जाएंगे। वो बाद में मैं आपको दिखाऊंगा फोटो वगैरह लगा के। दूसरी जो ड्रग है इसके साथ में, सेकेंड ड्रग है, वो है एम्ब्रोक्सल। एम्ब्रोक्सल एम्ब्रोक्सल कोई नई ड्रग नहीं है, बल्कि ये क्या है? इट इज ए मेटाबोलाइट। इट इज ए मेटाबोलाइट ऑफ ब्रोमहेक्सिन। इट इज ए मेटाबोलाइट ऑफ ब्रोमहेक्सिन। ठीक है, ये ब्रोमहेक्सिन का मेटाबोलाइट है और सिमिलर एक्शन है। सिमिलर एक्शन, बस फर्क इतना है कि वो काम जो ब्रोमहेक्सिन करता है वो वहां पे जाके बाद में एम्ब्रोक्सल में ही डिवाइड वो बन जाता है। और ये यहाँ पे डायरेक्ट एम्ब्रोक्सल है, क्योंकि ये मेटाबोलाइट है। तो ब्रोमहेक्सिन भी डायरेक्ट काम नहीं करती है, एम्ब्रोक्सल ही काम करता है। ठीक है, तो ये दोनों एक जैसी ही ड्रग है, एक ही ड्रग है। और इसके भी हमारे क्या आते हैं? टेबलेट भी आते हैं और सिरप भी आते हैं। तो एम्ब्रोक्सल के भी हमारे पास, है ना, टेबलेट एंड सिरप अवेलेबल। ब्रांड नेम अभी मैं नहीं लिख रहा हूँ, ब्रांड नेम मैं आपको बाद में बता दूंगा। ठीक है, तीसरा एक और पढ़ा देता हूँ, फिर क्लास खत्म कर देंगे। तीसरा, एसिटाइल सिस्टीन। एसिटाइल सिस्टीन। एसिटाइल सिस्टीन। एसिटाइल सिस्टीन कैसे काम करता है? तो एसिटाइल सिस्टीन क्या करता है कि ये डाइसल्फाइड बॉन्ड को ओपन करता है। ठीक है, तो इसकी पहली खास बात क्या होगी? इट ओपन्स डाइसल्फाइड बॉन्ड्स इन स्पूटम। स्पूटम में जो हमारी म्यूकोप्रोटीन्स हैं, उनको डाइसल्फाइड बॉन्ड को ओपन कर देता है। ठीक है, दूसरी खास बात क्या है इसकी? ठीक है, कि इसको हम लोग ओरली भी दे सकते हैं और नेबुलाइजेशन भी दे सकते हैं। तो इट कैन बी गिवन orally as well as by nebulization। ठीक है, अब ओरली में तो आपकी टेबलेट्स आती हैं। अभी कोविड में भी आप लोगों ने शायद देखा हो या ध्यान दिया हो,
बहुत सारे लोगों को स्टाइल 16 दी जा रही थी, राइट। और नेबुलाइजेशन, ये बहुत लोगों को शायद ना पता हो, है ना। इसमें हम लोग क्या करते हैं कि एक यहाँ पे एक मास्क लगा देते हैं, राइट। ये एक मास्क लगा देते हैं और इस मास्क में एक ये ट्यूब लगी रहती है, ठीक है। और इस ट्यूब में यहाँ पे एक कंटेनर लगा रहता है और ये यहाँ पे एक मशीन लगी रहती है। कल मैं इसका डायग्राम आपको निकाल के दिखा दूंगा। इस मशीन को हम लोग बोलते हैं नेबुलाइजर, ठीक है। और इस नेबुलाइजर से क्या होता है, ये यहाँ से एयर हमारी फ्लो होती है और ये जो यहाँ पे कंटेनर है, यहाँ पे ये हमारी क्या होती है, मेडिसिन होती है। ये मेडिसिन इस एयर के साथ में यहाँ पे मिक्स होके ये ऐसे चली जाती है मास्क में, और यहाँ पे, है ना, विद ब्रीदिंग जो है हमारी रीच टू लंग्स। तो ये नेबुलाइजर मशीन है, ये एकदम छोटी सी मशीन होती है, पोर्टेबल मशीन होती है, जितना बड़ा रेडियो होता था पहले, है ना, रेडियो के बराबर। तो छोटी छोटी आजकल और भी बड़ी छोटी मशीनें आ गई हैं, मैं आपको दिखाऊंगा, फोटोग्राफ दिखाएंगे। तो आप इसमें नेबुलाइजर, तो ये एक तरीका होता है ड्रग देने का, एक तरीका है टेबलेट देने का, ठीक है। तो कई बार मरीज अगर नहीं खा सकता टेबलेट, है ना, या कई बार उतनी जल्दी फायदा नहीं होता है, तो नेबुलाइजेशन से हमें तुरंत क्या होती है, आराम मिल जाती है। तुरंत हमने मशीन लगाई, एडमिट करा, मास्क लगाया और वहां पे नेबुलाइज करा दिया। तो एसिटाइल सिस्टीन को हम लोग दोनों, अच्छा, सारी दवाइयों को सारी तरीके से यूज नहीं कर सकते, ठीक है। ब्रोमहेक्सिन का नेबुलाइजर नहीं यूज कर सकते हैं, ब्रोमहेक्सिन सिर्फ खाने के लिए है। पर एसिटाइल सिस्टीन की टेबलेट्स भी आती हैं और इसके नेबुलाइजर के जो इंजेक्शंस होते हैं, है ना, वो आते हैं। तो वो हम लोग मशीन में डाल के उनको मिक्स करके दे सकते हैं, ठीक है। तो समझ में आया सबको? तो आज इतना ही रखते हैं, ठीक है। कल हम लोग फिर और बात करेंगे। वेरी गुड। आज हम लोग इतना ही रखते हैं, है ना। फिर कल हम लोग बात करेंगे, आगे की बातें करेंगे कि क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है। कल वैसे शायद मैं ट्रेवलिंग में रहूंगा तो आपकी क्लास ना हो पाए फार्मा की, मैं भी छुट्टी करनी पड़े क्योंकि मैं ट्रेवलिंग में रहूंगा, है ना। तो फिर परसों होगी आपकी क्लास, फार्मा की क्लास अब परसों हो पाएगी। थोड़ा सा ये अभी भी एग्जामिनेशन सीजन चल रहा है तो थोड़ी सी प्रॉब्लम्स हैं, हाँ? तो ओके, बाय बाय, गुड नाइट। कोई क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ सकते हो। इफ देयर इज एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क। परसों हम ट्रेवलिंग में रहेंगे, फौजी है। बढ़िया है। तो गुड नाइट टू ऑल स्टूडेंट्स, गुड नाइट।